आज हमने एक्वा प्योर मेड इन ताइवान का जो सिस्टम इंस्टॉल किया है 1000 लीटर पर डे। अब देखते हैं इसका क्या रिज़ल्ट हमें मिला है। सबसे पहले ग्राउंड वाटर का TDS चेक करेंगे 312। अब हम देखेंगे प्लांट की वजह से कितना फ़र्क पड़ गया। 312-13 को हमने सेट किया है 264 पे, जो कि नेस्ले के मेयार के अंदर आ गया है। आप देख सकते हैं एक्वा प्योर वाटर फिल्टर्स।